हेलो अस्सलाम वालेकुम। लाइफ इन जर्मनी विद सना के साथ आज की रेसिपी जो है वो ख़वातीन तो ख़ास तौर पे बड़ा पसंद करती हैं कि सब्ज़ियां खाएं, लेकिन उनके घर के जो बच्चे हैं और मर्द हज़रात हैं उनकी वजह से उन्हें मजबूरन ऐसी रेसिपीज़ ट्राई करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। लेकिन आज मैंने आपकी ये मुश्किल हल कर दी है, क्योंकि अगर आप इस तरीके से इस रेसिपी को बनाएंगी तो आपके घर के सारे अफराद इसे खुशी खुशी खा लेंगे। तो आइए चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और रेसिपी जो है वो मैंने उसके सारे इंग्रेडिएंट्स वीडियो पर मेंशन कर दिए हैं, साथ साथ डिटेल में आपको शेयर करती रहूँगी। आपने देखा कि मैंने ऑयल में प्याज डालकर उसको लाइट गोल्डन ब्राउन किया और उसके बाद उसमें अब मैं चिकन डालकर उसको कलर चेंज तक पकाऊंगी। तकरीबन 4 से 5 मिनट लगेंगे। अब मैं लहसुन अदरक डालकर भी इसको मज़ीद 2 से 3 मिनट के लिए पकाऊंगी। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने इसमें गोभी भी डाल दी है, और गोभी डालने के बाद मैं इसमें आलू डालूंगी। आलू भी आप पे डिपेंड करता है कि अगर आप डालना चाहें, लेकिन मेरे बच्चे शौक से खाते हैं तो मैंने इसमें 2 आलू भी डाल दिए। अब थोड़ी देर इनको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद, फ्राई करने के बाद मैं इसमें मज़ीद मसाले शामिल करूँगी। मिर्ची और नमक जो है वो अपने टेस्ट के मुताबिक आप इसमें बढ़ा भी सकते हैं। तो अब ये सारे मसाले डालकर मैं इनको मज़ीद 3 से 4 मिनट के लिए भूनूंगी, फ्राई करूँगी। अब 3 से 4 मिनट मसाले भूनने के बाद मैंने इसमें पानी डाल दिया, और आप जैसे कि देख रहे हैं कि मैंने इसको ढक्कन लगा दिया है। और जब इसमें ढक्कन लगाने के बाद बबल्स आने लगे तो फिर आपने इसकी आंच जो है वो स्लो कर देनी है, और स्लो आंच पर आपने इसको चेक करना है कि जब इसके अंदर चिकन गल जाए और आलू गल जाए,
और चिकन और आलू को गलने में तकरीबन 7 से 8 मिनट तक का टाइम लगता है। और फिर आप इसे थोड़ी तेज़ आंच पे इसका पानी आप खुश करेंगी ताकि जो है भुना भुना सा सालन बन जाए। फिर आपने इसमें हरा धनिया और चाहें तो आप इसमें हरी मिर्चें भी डाल सकती हैं। तो ये थी आज की रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो आप प्लीज़ इसे ट्राई करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।